मिस्टर सिंह प्रोडक्शंस ते गुरबानी कीर्तन टाडी वारा कथा कविश्री वारा लाइव कीर्तन देखन लई हुणे सब्सक्राइब करो अते बेल दी घंटी वजाउणा ना भुलणा। सत श्री अकाल। एक ओंकार। सतनाम करता पुरख निरपो निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैपं गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है पी सच नानक होसे पी सच कन हर बूंद बसोरो मावल कुसम बसंत गणंत न आवे रब सस किरण उदर सागर को गंग तरंग अंत को पावे रुद्र ध्यान ज्ञान सतगुर के कब जन पल उन है जो गावे पल्ले अमरदास गुण तेरे तेरी उपमा तोहे बन आवे रुद्र ध्यान ज्ञान सतगुर के कब जन पल उन्हें जो गावे पल्ले अमरदास गुण तेरे तेरी उपमा तोहे बन आवे ज्यों जल मह जल आए खटाना त्यों ज्योति संग ज्योत समाना मिट गए गबन पाए विश्राम नानक प्रभ कै सद कुर्बान सूरज किरण मिले जल का जल हुआ राम ज्योति ज्योत रली संपूर्ण थी आराम। सतगुरु गरीब नवाज दीन दुनिया दे मालक जबर शतर तख्त दे मालक समरथ गुरु प्रतख गुरु दीन दयाल कृपाल अंतरजामी पूर्ण पार ब्रह्म परमेश्वर वाहिगुरु अकाल पुरख जी का सरगुण स्वरूप धन धन सतगुरु जी धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज आप जितनिया भी रब रूप संगत सतगुरु जी के हजूर बैठे हो प्यार दे विच आओ दास तो पहला सचखंड श्री हरिमंदर साहब जी के हजूरी कीर्तनीए पंथ के महान कीर्तनीए भाई सुखजीत सिंह जी दरबार साहब जी तो आए उन्होंने आप जी को कीर्तन सरवण कराया है अमृतमई कीर्तन की वर्खा हुई है
ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਈ ਸੁਖਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਣ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕਰਕੇ ਗਏ ਹਨ। ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈਏ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਉਹ ਜੀਵ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਦੇ ਆ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਭਾਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਟੇਜ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸੰਗਤ ਹੈ, ਜੇ ਕਿਤੇ ਗਾਉਣ ਵਾਲੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇੱਥੇ ਖਲੋ ਖਲੋ ਕੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੁਣਨਾ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਹੈ ਸਤਸੰਗ ਜੀ, ਪਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਇੰਨੇ ਭਾਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਜਸ ਆਪਣੇ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਨਾ, ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਕਥਾ ਸੁਣਨੀ ਹੈ, ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੰਨ ਵੱਧਦੇ ਆ ਨਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਸੁੱਖ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖੇਡ ਨਹੀਂ ਲਿਖੀ ਹੁੰਦੀ। ਅੱਜ ਅੱਸੂ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਪੁੰਨਿਆ ਹੈ, ਪੁੰਨਿਆ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਦਾਸ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਚ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ, ਸਾਰੀਆਂ ਪੁੰਨਿਆ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੱਸਿਆ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਮੱਸਿਆ ਲੱਗਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਭਾਦੋਂ ਤੋਂ। ਭਾਦੋਂ ਦੀ ਮੱਸਿਆ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਸਮੇਤ ਪਹੁੰਚੇ ਸਨ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਫਿਰ ਮੱਸਿਆ ਉੱਥੇ ਲੱਗਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੁੰਨਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਚ ਪੁੰਨਿਆ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਲੋਕ ਪੁੰਨਿਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਪੁੰਨਿਆ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਆਗਮਨ ਹੋਇਆ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਅੱਸੂ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਪੁੰਨਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ। ਅੱਸੂ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਪੁੰਨਿਆ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮਹੱਤਵ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਅੱਸੂ ਦੀ ਪੁੰਨਿਆ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੀਸਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਸਮਾਏ ਸਨ। ਅੱਸੂ ਦੀ ਪੁੰਨਿਆ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਦਾਸ ਨੇ ਮੰਗਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਵਈਆ ਪੜਿਆ, ਬਹੁਤ ਸਰਲ ਉਹ ਸਵਈਆ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਸਿਫਤ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਕਿਵੇਂ ਸਮਾਏ, ਮੈਂ ਉਹ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਮੰਗਾਂਗਾ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਪਿਆਰਿਓ ਸਾਡੀ ਸੁਰਤੀ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇਗੀ। ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸਮਾਗਮ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਪੁਰਾਣੇ ਸਿੱਖ ਉਹਨੂੰ ਜੱਗ ਮੇਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜੱਗ ਮੇਲਾ ਲੱਗਾ ਹੈ। ਸਾਡੀਆਂ ਸੁਰਤੀਆਂ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਇਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ, ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ, ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸੀ? ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਪਿਆਰਿਓ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਮ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਸੇਵਾ ਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮਾਣ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਥਾ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਕੀਰਤਨ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਨੀਵੇਂ ਹੋ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਪਿਆਰਿਓ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਝੇਲਦੀ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਬੰਦਾ ਟੋਕਰੀ ਤੇ ਬਿਠਾ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਲੈ ਬਾਪੂ ਤੂੰ ਟੋਕਰੀ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾ, ਤੇਰੀ ਇਹੋ ਹੀ ਸੇਵਾ ਹੈ।
पर गुरु अमरदास साहब सच्चे पातशाह ने 12 साल लगातार गागर ढोई दी। सतगुरु गुरु अंगद देव साहब दे कोल आए। गुरु अंगद देव जी की उम्र थोड़ी है, गुरु अमरदास साहब जी की उम्र वड्डी है। ते महाराज जी दे कोल आए ते सेवा मंगी। पहली गल, 19 बार गंगा जी दे जाके इशनान किया। अज तक वो आनंद नहीं सी आया जेड़ा गुरु अमरदास जी दे दर्शन करके आ गया। वैसे गुरु अमरदास जी की जिहड़ी कथा है ना, बेनती च माइया जे सुननी होवे ते लम्मा समा चाहिए। थोड़ा जा मैं मुढ़ तो शुरू कर लैना। गुरु अमरदास साहब अपने घर च बैठे, रात का समा है, उर तो पहला 19 बार गंगा जी दे यात्रा कीती सी। जद तुरन रस्ते दे वेच एक पंडित ना मिलाप होया सीगा, उरा नाम भी इतिहास में आउंदा, इकट्ठे आराम कर रहे ते उस पंडित ने सतगुरु जी दे चरण विच पद्म देखिया। इनू ध्यान ना सुनियो, एक ग्रंथ है जिहदा नाम है समुद्रक ग्रंथ। समुद्रक ग्रंथ की यह खासियत है, अजकल नहीं वह मिलता। वो की होंदा है, बंदे दे शरीर दे जेड़े चक्कर चेन होंदे है ना, वो लिखे होंदे। जे बंदा मदरा इस रंग दा ये जाके अगे की बनेगा, सारियां गल्लां लिखियां होंदियां। 32 लखण बंदे दे शरीर दे लिखे होंदे है। उस पंडित ने वह ग्रंथ पढ़िया सी, गुरु अमरदास साहब जी का किते चरण वेख लिया, चरण विच पदम का निशान सीगा सतगुरु दे। जदों ने पदम का निशान वेख्या वो हाथ जोड़ के नमस्कार करता, कहिंदा है जां ते तुसी चक्रवर्ती राजे बनोगे ते जां फिर तुसी बड़े बड़े अवतार बनोगे, गुरु पीर बनोगे। गल्लां बातां चलियां ते साध संगत दी पता लगा, उन्हें वो ते सिफत करके चले गया। एक होर पंडित आया, उन्हें पूछया तुहाडा गुरु कौन है, तुहाडा सुभाव बड़ा चंगा, चेता रखियो गुरु वाला बंदा होवे उन्हूं बैठना खलोना उठना बोलना आउंदा हुंदा है जी। ते मैनू माफ करियो जे सानू बैठना उठना खलोना बोलना खाना पीना नहीं आउंदा, इहदा मतलब असीं अजे गुरु वाले नहीं बने। सतगुरु सारी गल सिखाउंदे सानू बाणी विच। खैर रहो विचार, उन्हें गुरु अमरदास साहब नूं पुछिया तुहाडा उठना बैठना खलौना बड़ा वधिया है, तुहाडा गुरु कौन है। ते गुरु अमरदास साहब अजे गुरु घर आए ही नहीं सी, कहन लगे अजे मैं ते कोई गुरु धारण ही नहीं कीता। ध्यान ना सुनो, जदों कहिंदे ना मैं गुरु ही नहीं धारण कीता, उन्हूं बड़ा महसूस होया नाल दे पंडित नूं, कहण लगा ओहो जिन्हें गुरु नहीं धारण किया मैं उहदे नाल बैठा उठिया खादा मेरी ते यात्रा खराब होगी। ते बाणी विच भी आउंदा निगुरे का है नाउ बुरा, जेड़ा गुरु वाला नहीं है साध संगत जी, तुसी गुरु वाले बैठे हो, श्री गुरु ग्रंथ साहब जी नूं मनण वाले बैठे हो। बाणी विच आउंदा जेड़ा गुरु वाला नहीं है उहदा ते नाम लैणा भी बुरा है। गुरु अमरदास साहब दे मन ते गल चोट कीती, मेरा ते गुरु ही कोई नहीं हैगा। हुण रात दा समां, अमृत वेला हो गया लगभग, ते गुरु अमरदास साहब सच्चे पातशाह जी दा भरा है, महाराज दे भरा दी नौ है। नौ कौन है? बीबी अमरो। बीबी अमरो जी कौन ने? दूसरे पातशाह गुरु अंगद देव साहब जी की धी है। बीबी अमरो जी साध संगत जी अमृत वेले मधाणी रिड़क रहे है, ते मधाणी रिड़कद्या प्यारियो नाल बाणी पढ़ी जा रही है जी। बहुत कुछ साडा पुराना जो साध संगत जी मुकदा जा रहा, और मैं बेनती करा मेरिया सत्कारयोग मातावां बैठिया है, घर का जेड़ा हुलिया है ना वह मावां ते करके हुंदा है। अमृत वेले मधाणी चल रही है ते नाल नाल बाणी चल रही है। हुण पहली गल, बेबी अमरो जी नूं गुरबाणी कंठ हैगी है जी,
ते शब्दो पढ़ रहे है भया मनूर कंचन फिर होवे जे गुर मिले तनेहा एक नाम अमृत ओह देवे तो नानक त्रिष्टस देहा। ये शब्द पढ़ रहे है गुरु अमरदास साहब उठे बाणी दी आवाज कन्ना च पई मन नूं सुख मिलना शुरू होया थोड़ा जिहा आनंद आया धीरज आया क्यों सारी रात इको गल सोचते रहे मेरा ते गुरु ही कोई नहीं हैगा। जदों मन नूं सुख मिलिया ना वेख्या कौन है ते अपनी नौ नाले मधाणी पढ़ नाले मधाणी चला रही नाले बाणी पढ़ रही है ते एक बन्ने कंध दे ओले हो के लुक के सुणदे रहे है कारण नौवां धीआं वड्डिआं दे सामणे इंज नहीं सी बोलदीआं हुंदीआं पर अज कल्चर ही सारा बदल गया जी साडा हुलिया ही बदल गया साध संगत जी ना नौ नूं सोहरे की संग है ना जेठ की संग है किसी की भी संग नहीं हैगी महाराज लुक के सुनते रहे क्यों लुक के सुनते रहे कि जे मैं सामने होया इन्हें पढ़नों बंद हो जाना। दिन चढ़िया अपनी नौ नूं पुछिया तीए तू अमृत वेले कुछ बोल रही सै वह की सी ते बीबी अमरो कोई आम सधारण स्त्री नहीं है धी है उन्हें कहा भी गुरु नानक देव महाराज जी की बाणी पढ़ रही सै तीए वो शरीर करके है गे आख्या नहीं पिता जी वह हुण शरीर करके नहीं है वेखो कुदरती गल गुरु नानक देव साहब जी की गुरु अमरदास साहब जी की शरीरक उम्र का 10 साल का फर्क है बस 10 साल का पर मेला गेला नहीं शरीर का होया 10 साल छोटे सन गुरु अमरदास जी गुरु नानक साहब जी तो उम्र वेच भी पर मेला गेला नहीं होया। बीबी अमरो जी ने कहा पिता जी वह तो शरीर करके नहीं है उन्होंने गद्दी ते मेरे पिता जी बैठे है तीए फिर मैनू उन्हां दे कोल लै जा मैं उन्हां नूं गुरु धारण करना है। प्यारिओ उत्थे फिर साडे इतिहास च लिखिआ बीबी अमरो जी ने बचन कीता बीबी अमरो जी कहण लगे पिता जी मेरे पिता सतगुरु गुरु अंगद देव साहब उन्हां मैनू हुक्म कीता सी जदों सहुरे घर नूं आई सैं उन्हां कहा सी बच्चिए उन्हां चिर तक नहीं आउणा जिन्ना चिर तक आप ना सदगे उन्ना चिर नहीं आना। पुरातन मर्यादा तुसी मेरे बजुर्ग बैठे चे तुहानू वध पता है अज ते निक्की जी गल होवे ते नौ लड़के ते बैग पैक करके ते चल पेके कर। गुरु अंगद देव महाराज ने कहा सी बचिए उन्ना चिर तक घर नहीं आना जिन्ना चिर तक सदगे ना। ते सतसंग जी गुरु अमरदास साहब कहते नहीं तू एक टुटे नूं जोड़ना लैके चल चलो अपने सहुरे नूं लैके बीबी अमरो जी तुरे ते खडूर साहब पहुंच गए ते पता गुरु अमरदास साहब नूं कहण लगे भी तुसी एक को हटवें बह जाओ मैं पिता जी का हुक्म लैके आवांगी ते फिर तुहानूं मिलावांगी। संस्कार सुने जेड़ियां गल्लां सुन के मन नूं सुख मिलता है प्यारिओ तुसीं अंदाजा लाओ जे वह जिंदगी विच आ जाण ते किन्ना सुख मिले बंदे नूं। आख्या पिता जी तुसीं बैठो मैं सतगुरु का हुक्म लैके आवांगी फिर तुहानूं मिलावांगी। अपने पिता गुरु अंगद देव साहब जी को बीबी अमरो जी पहुंचे ते मत्था टेकिया महाराज संगत विच बैठे सन गुरु अंगद देव साहब कहण लगे बचिए जिन्हों नाल लैके आई सानू रस्ते च क्यों बिठा आई पता लग गया लैके आई हुण रिश्तेदारी कुड़माचारी दी है दूसरे पातशाह गुरु अंगद देव जी ते तीसरे पातशाह गुरु अमरदास साहब जी कुड़म ने ठंड दे दिन सन भाई साहब भाई संतोख सिंह जी चूड़ामण कवि वो लिखते हैं कहिंदे गुरु अंगद देव साहब वेख के उठ के खलो गए भी कुड़म आया साडा ते लोई चो हथ बाहर कढे गले मिलन वास्ते। गुरु अमरदास साहब है भी बजुर्ग ने
पर उन्होंने गले मिलन तो ना कर दिती। कहिंदे नहीं सतगुरु, मैं गले नहीं तुहाडे मिल सकदा, तुहाडा सिख बनन वास्ते आया, चरणां ते हथ लाया जी। प्यारे गुरु घर खलोता ही निम्रता दे उत्ते है। बाणी दे विच इक पंक्ति है, तुसी बाणी पढ़न वाले सियाणे सिख बैठे च एक बारी गज के सारे आखो वाहेगुरु। बाणी पढ़न वाले बैठे च नानक मांगै नाम प्रभ सार, सुखमणी साहब चाहुंदा नानक मांगै नाम प्रभ सार। इहदा भाव यह है भी हे महाराज, मैं परमेश्वर दे नाम दा सार तुहाडे कोलों मंगदा हां। रब दे नाम दा सार की हैगा जी? जे कोई सानू पुछे परमेश्वर दे नाम दा सार की है, हुण तुसीं सियाणे बैठे जे सारियां गल्लां दा तत ते रब दा नाम है, ते रब दे नाम दा सार की है? ते साध संगत जी, रब दे नाम दा सार है निम्रता। निम्रता मन विच आउणी। ते तुसी बाणी पढ़न वाले बैठे महाराज, कहिंदे मिठत नीवी नानका गुण चंगियाईआं तत। जिन्ने गुण ने इन्हां सारे गुणां दा तत की है? निम्रता होणी। ते जे सारिआं दे मनां च निम्रता होवे ते लड़ाईआं ही मुक जाण। ते साध संगत जी, पर आपां वेख लईए आकड़ साडा खैड़ा नहीं छड्डदी जी। आकड़ किसे ना किसे तरीके नाल बंदे नूं घेर ही लैंदी है। बंदा लख जतन करे मैं आकड़ना नहीं, आकड़ ही पैंदा जी। जिहदे नाल लगदी उहदे नाल ते आकड़दा ही है, उहदे लागों आकड़ के लंघदा। गुरु अमरदास साहिब निम्रता वाले है। कहिंदे महाराज मैं चरणां च ही रहिणा है। साध संगत जी, उह दिन गया, 12 सालां बाद गुरु अमरदास साहिब घर गए जी। पहले दिन आए, 12 साल एक रस गुरु अंगद देव साहब सचे पातशाह दे चरणां च रह के सेवा कीती। ते मैं तुहानूं पहले ही बेनती की, जे कोई बजुर्ग होवे ना, बजुर्ग ते साडे बाबे उहनूं सेवा देंदे वी तूं टोकरी ते बह जा। हुण वी बजुर्ग बाबा जी टोकरी ते बैठे, बजुर्ग दी इहो ही सेवा है वी जां तूं प्रसाद वरताउणा जां टोकरी ते बहिणा। गुरु अंगद देव साहब कहिंदे, वाहिगुरु, गुरु अमरदास साहब कहिंदे महाराज सेवा दिओ कोई। ते गुरु अंगद देव साहब सेवा देंदे आ। अमृत वेले ब्यासा दरिया तो जल भर के लियाउणा ते सानू इशनान कराउणा। खडूर साहब च पाणी नहीं सी हैगा जी, बड़ा पाणी सी, पर दरिया दा हुकम कीता जी। क्यों? इस रस्ते ते जे कुछ प्राप्त करना प्यारिओ, मेहनत ते करनी पैणी है जी। बिना मेहनत तो ते दुनियावी तौर ते कोई पदवी नहीं मिलती। जिन्हें डॉक्टर बनना, दिन रात पढ़ना पैंदा, मेहनत करनी पैंदी है। जिन्हां दे बच्चे डॉक्टरी की पढ़ाई करते, वकील बनते, उन्होंने पुछ के वेखो किन्नी किन्नी चिर मेहनत करते, चाह पई रह जाती, ठंडी हो जाती, वह पढ़ी जाते। मेहनत करनी पैंदी जे इस रस्ते ते तुरना, मेहनत ते फिर करनी पैनी है। महाराज गुरु अमरदास साहब तांबे की गागर लई। मैं बेनती करा, जेड़ी सेवा गुरु अमरदास जी ने बजुर्गी च कीती है, हुण दा साडा नौजवान होवे ना, वह भी नहीं कर सकता। तांबे की गागर लई वड्डी मोढे ते रखनी, अमृत वेला होना। अज ते रोड बने, मैं तां बेनती कर रहा, साडी सुरत उस समें च पहुंचे। हुण ते प्यारे रोड बने, स्ट्रीट लाइटां ने, बड़ा बड़ा वधिया प्रबंध है। उदों ये कुछ भी नहीं सी हुंदा, पग डंडियां हुंदियां ही ते नेरा ही हुंदा सी। बजुर्ग बैठे इन्हां नूं पता है, नेर घुप नेर ते मोढे ते रखणी गागर, ते वाहिगुरु वाहिगुरु करदिआं करदिआं दरिया च पहुंचणा। हुण तुसीं इक अंदाजा लाओ भी गागर भरी गागर चुक के मोढे ते रखनी है, जान बड़ी चाहीदी है। वह गागर चुक के मोढे ते रखाउण वास्ते कोई चाहीदा?
ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਹਨੇਰੇ ਬਿਆਸ ਦਰਿਆ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੀ ਗਾਗਰ ਚੁਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਤਿਹਾਸ ਚ ਲਿਖਿਆ ਚ ਧਿਆਨ ਨਾ ਸੁਣਿਓ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਗਾਗਰ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਤੇ ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਡੂੰਘਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਚੁੱਭੀ ਮਾਰਨੀ ਗਾਗਰ ਪਾਣੀ ਦੀ ਭਰ ਜਾਣੀ ਤੇ ਉਂਝ ਤਾਂ ਹੋ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣਾ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਗਾਗਰ ਭਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ 12 ਸਾਲ ਇੱਕ ਰਸ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਪਿਆਰਿਓ 12 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਵਾਰੀ ਮੀਂਹ ਆਇਆ ਹੋਏਗਾ ਜੀ 12 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬੜੀਆਂ ਧੁੰਦਾਂ ਵੀ ਪਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਪਰ 12 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਚ 12 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀ ਨਾਗਾ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਜੀ ਇੱਕ ਵੀ ਨਾਗਾ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਲਈਏ ਕੋਈ 40 ਦਿਨ ਦਾ ਹੀ ਨੇਮ ਰੱਖ ਲੈ ਨਾ ਵੀ ਮੈਂ 40 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆਉਣਾ ਨਾਗਾ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਨਾਗਾ ਪੈ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਨਾਗਾ ਪੱਕਾ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਪੈਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਹੈ ਤੇ ਪਿਆਰਿਓ 12 ਸਾਲ ਇੱਕ ਰਸ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਦੀ ਉਮਰ ਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਜੀ ਇੱਕ ਨੇ ਤਾਂ ਕਹਿਤਾ ਸੀ ਅਮਰੂ ਨੇ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਸੇਵਾ ਦਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਵੇਖਿਓ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਰੱਬ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਰੱਬ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ 12 ਸਾਲ ਨਾਗਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਜੀ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਦਾ ਸਰੀਰ ਤੇ ਧੁੰਦਾਂ ਨਜ਼ਰ ਅੱਗੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਜੀ ਤੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਗਾਗਰ ਲਿਆ ਕੇ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸੌ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਗਾਗਰ ਭਰ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਨੂੰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾ ਕੇ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਣੇ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਸੁਕਾਉਣੇ ਦੀ ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਦਾ ਨਿਯਮ ਸੀ ਦਿਹਾੜੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਦੇ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਟੇਟ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪਕੌੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਪਿਆਰਿਓ ਰੱਜ ਕੇ ਪਕੌੜੇ ਖਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਥਾ ਸੁਣ ਲਈਏ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਨੇਸ਼ਟੀ ਪੈ ਜਾਏਗੀ ਨੀਂਦ ਆ ਜਾਏਗੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਮਹਾਨ ਕੋਸ਼ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਮਾਈਆਂ ਵੀ ਸੁਣਿਓ ਮੈਂ ਖੁਦ ਵੇਖਿਆ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਠ ਕਰਦਿਆਂ ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਹੱਥ ਚ ਹੁੰਦਾ ਚ ਨੀਂਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਬਾਜੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਪਾਠ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪਾਠ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਅੰਨ ਕੋ ਬੰਧੇਜ ਬਾਂਧ ਆਸਨ ਕੋ ਸਾਧ ਬੇਸ਼ ਜੀਤ ਕੋ ਨਰੋਧ ਕੈਸੋ ਏਕ ਚਾਲ ਲੀਜੀਏ ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀਭ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਜੀ ਜੇ ਇਸ ਰਸਤੇ ਤੇ ਤੁਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਜੀਭ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪਕੌੜੇ ਵੀ ਆਉਣ ਦੇ ਤੇ ਜੂਸ ਵੀ ਆਉਣ ਦੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਮਾਲਾ ਪੜ ਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਨੀਚੇ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਣਾ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਦੇ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸੇਵਾ ਚ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਸੇਵਾ ਚ ਲੱਗਣਾ 12 ਸਾਲ ਇੱਕ ਰਸ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ 12 ਸਾਲ ਤੇ 12 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਜਿੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਕਥਾ ਆਰੰਭ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਣ ਹੋਵੋਗੇ 12 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ 12 ਹੀ ਵਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਹੋਰ ਸੁਣੋ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਰੁਪਏ ਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ ਅਸੀਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਕਥਾ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦਿਹਾੜੀ ਚ ਕਈ ਵਾਰੀ 7 ਵਾਰੀ ਵੀ ਸਰੋਪਾ ਪੈਂਦਾ ਗੱਲ ਚ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ 1 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 1 ਸਰੋਪਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਸਾਹਿਬ 1 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 1 ਸਰੋਪਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਉਹ ਸਿਰ ਤੇ ਬੰਨ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਰੱਸੀ ਬੰਨ ਲੈਣੀ ਉੱਤੇ 12 ਸਰੋਪੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਰੱਸੀ ਬੰਨ ਲੈਣੀ ਕੇਸੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ 12 ਦੇ 12 ਹੀ ਸਿਰ ਤੇ ਬੰਨਣੇ ਮਹਾਰਾਜ ਤੇ ਰੱਸੀ ਬੰਨ ਲੈਣੀ ਫਿਰ 12 ਸਰੋਪੇ ਬੰਨ ਕੇ ਫਿਰ ਰੱਸੀ ਬੰਨ ਲੈਣੀ
ਤੇ ਪਿਆਰਿਓ 12 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ 12 ਵਾਰ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅਰਦਾਸ ਤੇ ਚਾਰ ਬਚਨ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਕਿਹੜੇ ਹੈ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ ਨਿਉਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ ਇਹ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੂੰ ਵਰ ਮਿਲੇ ਤੇ ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਕੀ ਹੈ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈਗਾ ਕੋਈ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹਦੇ ਮਾਣ ਨੇ ਤਾਣ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਣ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਕਤ ਨੂੰ ਜਿਹਦੀ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹਦੀ ਤਾਕਤ ਨੇ ਨਿਤਿਰਿਆਂ ਦੀ ਧਿਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਫਲਾਣੀ ਧਿਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੀ ਕੋਈ ਧਿਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹਦੀ ਧਿਰ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਸਮਾਏ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਸੰਗ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਦਾਸ ਇੱਕ ਬਚਨ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਫਿਰ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰਸੰਗ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦੇ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਕੋੜੀ ਆਇਆ ਇਹਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਪ੍ਰੇਮਾ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਸੀ ਮਾੜੀ ਸੰਗਤ ਹੋ ਗਈ ਮਾਂ ਪਿਓ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਸਨ ਅਮੀਰ ਬਹੁਤ ਸੀਗਾ ਖੂਬ ਵਕਾਰ ਭੋਗੇ ਨਸ਼ੇ ਕੀਤੇ ਮਾੜੀ ਸੰਗਤ ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਸਰੀਰ ਤੇ ਕੋੜ ਹੋ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਕੋੜ ਹੋਇਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਫਿਰ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਤਾ ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਚ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਮੇਰਾ ਇਲਾਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਪਿਆਰਿਓ ਆਪਣੇ ਤਨ ਨੂੰ ਘਸੀੜਦਾ ਘਸੀੜਦਾ ਕੋੜੀ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਸੰਗਤ ਲੰਘਦੀ ਸੀ ਨਾ ਉੱਥੇ ਉਹਨੇ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਆਹ ਹੁਣੇ ਹੀ ਘਟਿਆ ਪਹਿਲੇ ਸਮੇਂ ਚ ਆਪਾਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਸਾਂ ਤੋਂ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਬੜੇ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਸਥਾਨਾਂ ਤੇ ਜਾਣਾ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਅੰਗ ਭੰਗ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਵੇਂ ਉਹਨੇ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਗਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲੋਟਾ ਬੰਨਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਰਸ ਆ ਜਾਣਾ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਚ ਰੋਟੀ ਪਾ ਦੇਣੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਗਾਉਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਚ ਲਿਖਿਆ ਕਵੀਰਾਜ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਲਿਖਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਗਿਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਗਾਵੇ ਗਿਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਮੇਰਾ ਗਿਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਇਹ ਗਾਉਂਦਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕੀ ਭਾਵ ਹੈ ਕਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਛਹਿਰਾ ਗਵਾਚਾ ਕਛਹਿਰਾ ਲੱਭ ਗਿਆ ਕਛਹਿਰਾ ਕੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਕਛਹਿਰਾ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਨਾ ਗਿਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਲੱਦਾ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਲੱਭਣਾ ਮੇਰੀ ਗਵਾਚੀ ਇੱਜ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭ ਗਈ ਹੈ ਇਹਦਾ ਇਹ ਭਾਵ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਲੱਭੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੂਪ ਚ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਲੱਭ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਹਨੂੰ ਅਰਥ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਗਾ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਗਾਇਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਕੋਈ ਬੋਲੀ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਉਹਨੇ ਗਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਫਿਰ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਗਾਇਆ ਕਰੇ ਗਾਇਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਮੇਰਾ ਗਾਇਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਗਾਇਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਮੇਰਾ ਗਾਇਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਚ ਲਿਖਿਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮਹਾਰਾਜ ਉਹ ਕੋੜੀ ਗਾਇਆ ਕਛੋਟਾ ਲੱਦਾ ਗਾਉਂਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਚ ਲਾਇਆ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਚ ਲਿਆਂਦਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਇਹਦੇ ਸਰੀਰ ਤੇ ਕੋੜ ਹੀ ਕੋੜ ਹੈ ਹੱਥ ਪੈਰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਂਗਲਾਂ ਝੜ ਚੁੱਕੀਆਂ ਸਨ ਕੋੜ ਦੇ ਨਾਲ ਪੈਰਾਂ ਦੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ ਝੜ ਚੁੱਕੀਆਂ ਸਨ ਕੋੜ ਦੇ ਨਾਲ ਮਹਾਰਾਜ ਦਇਆ ਦੇ ਘਰ ਚ ਆਏ ਜਿਸ ਕੋੜੀ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਭਾਈ ਬੱਲੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਗੜਵਈ ਸੀਗਾ ਚੌਰ ਸਾਹਿਬ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੱਲੂ
इनू इशनान कराओ उस जल तो। असी इशनान करते हैं लागे खूह च पानी डिगदा साडे शरीर तो लत्था पानी, उस जल नाल इहदा इशनान करा के भगवें रंग दा कपड़ा इहदे उत्ते पा के साडे कोल लै सतसंग जी उहनू इशनान कराया, भगवें रंग दा कपड़ा उहदे उत्ते पाता ते गुरु अमरदास साहिब को चुक के लै के आए। हुण कित्थे उहनू कोई हत्थ भी नहीं सी लाउंदा। जदों चुक के लै के आए महाराज कहण लगे हुण पर्दा चुको इहदे तो। सतसंग जी उहदे तो पर्दा चुकिया, जिन्ना कोड़ सीगा ना हाथ पैर उंगलां सब कुछ झड़ चुका सीगा, सारे दा सारा कोड़ ठीक हो गया, हाथ पैर वापस आ गए। महाराज ने वेख्या तो सोहना ही बड़ा हो गया ते महाराज पता की कहण लगे, सतगुरु कहिंदे इह ते मुरारी वर्गा सोहना, मुरारी वर्गा। ते साध संगत जी ओ मुरारी श्री कृष्ण जी दा नाम है, बड़े सोहने मन्ने गए। कहिंदे मुरारी वर्गा सोहना है ते साध संगत जी, फिर महाराज कहिंदे अज तो बाद इहदा नाम ही मुरारी है। ते मुरारी पता की कहिंदा, कहिंदा गुरु अमरदास साहिब सच्चे पातशाह मेरी मां नहीं हैगी, मेरा प्यो नहीं हैगा, मेरा इस संसार च कोई नहीं हैगा। ते साध संगत जी ध्यान ना सुनियो, गुरु अमरदास साहिब सच्चे पातशाह कहिंदे मुरारी अज तो बाद तेरी मां भी असी है ते तेरे पिता भी असी है। कहण लगे गज के आखो वाहेगुरु, जिहदा कोई नहीं उहदा सतगुरु। महाराज बाणी च कहिंदे है जिसका नाही कोए हां तिसका प्रभु सोए हां। महाराज कहण लगे भाई अज तो बाद इह साडा है, इहदा विआह करना है, कोई अपनी धी दे दिओ। हुण घर परिवार का नहीं पता, जात का नहीं पता, लोग बड़िया विचारां करदे इहो जिहे समय। एक सिख उठिया कहिंदा महाराज मेरी धी जवान है, सच्चे पातशाह जे तुसीं कहो ते मैं अपनी धी बच्ची हाजर कर दियां। महाराज कहिंदे ठीक है। ओदी धी दा नां सी मथो। अजे गल होई है ते उस सिख दी घरवाली आटा गुन्न रही सी, उह गिले हत्थां नाल ही महाराज को आ गई। कहिंदी महाराज ना कोई अगे ना कोई पिछे, मैं ते नहीं अपनी धी दा विआह करवाउणा। महाराज कहिंदे इहदे अगे पिछे हुण असीं हैगे आं, तूं विआह करा, बाकी यह है भी तेरी धी दा नाम पहला लिया जाएगा। इतिहास जिक्र आउंदा महाराज कहिंदे सी जोड़ी बनेगी पहला तेरी धी दा नाम होएगा मथो ते मुरारी, फिर जोड़ी बनेगी। खैर रहो विचार, गुरु के प्यारे लाडले ढाडी सिंह पहुंच गए है। मैं एक प्रसंग कह के खिमा मंग लवांगा, अज सतगुरु जी का ज्योति जोत देना है, लंबी उम्र। सत्कारयोग बाबा दर्शन सिंह जी कुली वाले महापुरख होए है, तुहाडे चों कईआं ने उहनां दा नां सुणिआ होएगा, कईआं ने बाबा जी दे दर्शन भी कीते होणगे। बाबा दर्शन सिंह जी कुली वालिआं दे बाबा जी इक गल कहिंदे हुंदे सीगे, उह गल कहिड़ी सी ध्यान नाल सुणिआ। जदों गुरु रामदास जी ने बड़ी सेवा कीती ना गुरु अमरदास जी दी, ते महाराज बीबी भानी नूं सद के कहण लगे भानी जे तेरा पति चढ़ाई कर दे ते की करेंगे। कहण लगी महाराज मैं भाणा मन लवांगी। महाराज कहण लगे फिर सुन तेरे पति दी उम्र पूरी होगी। कहण लगे पर कोई गल नहीं, उहनां सेवा बड़ी कीती, सेवा दा फल देना। महाराज कहिंदे साडी उम्र 6 साल कुछ महीने पई है, असीं अपनी उम्र दे देने। कहण नाले गुरता गद्दी देंगे। बाबा दर्शन सिंह दी कुली वालिआं बचन कहिंदे हुंदे सी बीबियां नूं, कहिंदे तुसीं वर्त रखदियां हो, पता नहीं उम्र लंबी होनी कि नहीं होनी घर वाले दी। ते बाबा जी कहिंदे कहिंदे सेवा करिआ करो, गुरु अपनी भी उम्र दे दिंदा। कहिंदे अपनी भी उम्र दे दिंदा। महाराज ने अपनी उम्र दे दित्ती गुरु रामदास जी ने, गुरता गद्दी दित्ती साध संगत जी। आप महाराज ने अपनी हयाती च कहा एक दिन दो वाहिगुरु, गुरता गद्दी दे के
एक दिन छड़ के उहदे तों अगले दिन महाराज ने कहा ही शरीर त्यागांगे। हुण वी इतिहासक दिहाड़ा होई है, जिवें कल दे दिन तो एक दिन पहलां गुरु रामदास जी का गुरता गद्दी दिन सीगा जी। गुरु रामदास जी नूं गुरता गद्दी दित्ती, बाबा मोहरी जी ने मत्था टेकिया। बाबा मोहरी जी गुरु अमरदास जी दे छोटे पुत्र सन। जदों बाबा मोहरी जी ने मत्था टेकिया ना, महाराज बड़े खुश होए। महाराज कहिंदे मोहरी तू सब दा मोहरी होयो, कहण लगे तैनूं आगू बनाया। मोहरी लोकां दीआं इक्की कुलां तरदीआं ने, तू साडा वचन मन्निआ, सानूं खुश कीता। तेरिया इक्की नहीं, तेरिया बताली कुलां तरनगीआं। महाराज ने वचन किया, तैयारी की शरीर त्यागण की। बाबा मोहरी जी कहिंदे महाराज साडा की बनेगा। गुरु अमरदास साहब कहन लगे मोहरी परमेश्वर का भजन करना है, धर्म की किरत करनी है। जदों किते मुश्किल पै जाए सानू याद करो, तत्काल आके तुहाडी मुश्किल हल कर देंगे। साध संगत जी, महाराज ने कहा पुन्या वाले दिन शरीर त्यागना है। जिथों कथा आरंभी सी असू की पुन्या, अज वाला दिन महाराज कहिंदे असू की पुन्या नू शरीर त्यागांगे। साध संगत जी, बहुत संगतां इकट्ठियां हो गईआं, बहुत संगतां इकट्ठियां हो गईआं। सारियां संगतां दे विचकार महाराज ने शरीर त्यागना सीगा। बाबा दातू जी आ गए। बाबा दातू जी उह जिन्हां गुरु अमरदास साहब जी ने लत मार के बेद भी कीती सीगी, चुकना चाहिया। कहिंदे ना चुकना पत्थर पाड़ दिंदी है, चुकना चाह गए सन। महाराज की बेद भी की, हड्डी च पीड़ हुंदी सी लत। जदों दी लत महाराज ने मारी, हड्डी च पीड़ हुंदी सी। बाबे दातू नूं पता लगा गुरु अमरदास साहब शरीर छड्डन लगे है। बाबा दातू जी भज्जे आए, महाराज मेरी पीड़ दूर कर दिओ। महाराज कहिंदे गुरता गद्दी ते गुरु रामदास जी नूं दे दित्ती है, समें नाल उहनां दे पुत्तर गुरता गद्दी ते बहिणगे, उह तुहाडी इह पीड़ दूर करनगे। कहिण लगे सारियां संगतां नूं कहा महाराज ने, जिन्हें कुछ पुछना पुछ लो, मुड़ना क्यों, सानू बिना दसिया शरीर त्यागिया। सत संगत जी, फिर सारियां संगतां नूं दर्शन दे के अज दे दिन गोइंदवाल साहब गुरु अमरदास साहब लम्मे पै गए, चिट्टी चादर लै ली। ते फिर की होया जी, ज्योति ज्योत रली संपूर्ण थिया राम। महाराज शरीर छड गए जी। बड़ी वड्डी गल, आम बंदा जदों मरदा है ना ते बड़ा दुख हुंदा जे, बहुत दुख हुंदा। मैं छेती समाप्ति करन लगा, पंजा मिनटां च समाप्ति कर देंगा। ग्रंथां विच लिखिआ है, की लिखिआ है ध्यान नाल सुणिओ। जन्म समय किन्नी पीड़ हुंदी है भला, जदों साडा जन्म हुंदा है किन्नी पीड़ हुंदी है। कहिंदे हजार पिछू डंग मारे कट्ठा ही, जिन्नी दर्द हुंदी उन्नी दर्द जन्म समय हुंदी है। ते मरण लग्या किन्नी पीड़ हुंदी है, जदों शरीर चों सवास निकलदे है उदों किन्नी पीड़ हुंदी है। उहदे बारे भी महापुरखां ने दस्या, छापा भी कहिंदे आ। कहिंदे उह कंढिआं वाली जिहड़ी तार है मुख चों पाओ ते पिछों गुदा राही खिच के बाहर कढ दिओ, जिन्नी दर्द हुंदी है उन्नी दर्द आत्मा जदों निकलदी है उदों हुंदी है। इसे करके कई जदों मरदे है शरीर छड्डदे है, उहनां दा जंगल पिछों पाओ ते पिछों गुदा राही खिच के बाहर कढ दिओ, जिन्नी दर्द हुंदी है उन्नी दर्द आत्मा जदों निकलदी है उदों हुंदी है। इसे करके कई जदों मरते हैं शरीर छड्डदे हैं, उन्हां दा जंगल पानी विच ही हो जाता, दर्द नहीं हुंदी है। मरण का बड़ा दुख च, बहुत ज्यादा दर्द है, मरना सौखा नहीं जे पिया। जेडे आत्महत्या करते हैं कितने यूट्यूब ते वेख लियो। मैनू एक सिंह ने, शायद हुण भी साडे फोन च वह होवे, नहीं तो यूट्यूब ते सर्च मार लियो, जैनी महात्मा ने शरीर त्यागिया। सारे चेले उहदे आले दुआले बैठे, जिन्ने उहदे चेले ने उहदे आले दुआले बह गए। वह आया लम्मे पै गया जी,
लम्मे पै के इथे उन्हें छाती ते हथ रख ले। चार मिनट तो पहला उन्हें शरीर छड़ दिता जी। तुहाडे चो कईआं ने वेखी होगी बिल्कुल सहज सुभा, कोई उन्हूं दर्द नहीं हुई। जदों उहदा शरीर छुटिया इस तरह हथ किते सी, हथ वख हो के एक हथ हेठां डिग गया जी। सारयां दे सामने लम्मे पै के उन्हें शरीर छड़िया, एवें शरीर बाबा अटल राय जी ने छड़िया सीगा जी। साहब नूं चले नाना गुरु की बरसी है। महाराज कहिंदे फिर जिन्ने तुहाडे नाना जी उन्ने साढ़े भी नाना जी है, असीं भी जावांगे। सारियां संगतां तैयार कीतियां, असू दी पुन्निया नूं गुरु अर्जन देव जी गोइंदवाल साहब पहुंचे। ते हुण सेवा बड़ी वड्डी, बहुत संगत अज भी उत्थे बहुत संगत आई। ते किसे दी लंगर ते ड्यूटी लग गई, लंगर वरताउण दी, किसे दी बनाउण दी, किसे दी कथा करन दी, किसे दी कीर्तन करन दी, किसे दी बाणी पढ़न दी। ते गुरु अर्जन देव जी कहण लगे भी साडे नाना जी दी बरसी है, एक सेवा असी करनी है, तुसीं सानू मना नहीं करना। बाबा बुढ़ा जी होने सारे सिख उत्थे बैठे कहिंदे महाराज तुसी मालक च, असी तुहानू मना कर नहीं सकते। महाराज कहिंदे नहीं तुसी मना कर देना सानू। कहिंदे नहीं महाराज नहीं करदे। महाराज कहण लगे सारिआं दीआं सेवावां वंड दित्तीआं, साडे नाना जी दी बरसी है, गुरु अमरदास साहिब जी दी बरसी है, अज जिन्नीआं संगतां आउणगीआं सारिआं संगतां दे जोड़े चाढ़न दी साडी सेवा होएगी। कहण लगे सिखां हथ जोड़ दे महाराज ये सेवा सानू ही दे दिओ, तुसीं दर्शन ही दिओ, तुहाडी इहो ही सेवा है। महाराज कहिंदे नहीं असीं भी सेवा च हिस्सा पाउणा है। सो अज दे दिन महाराज ने गुरु अर्जन देव जी ने उत्थे जोड़े चाढ़न की भी सेवा की। बाहर आके जद पे देखण हथ ही रह गए जोड़े, धन गुरु अर्जन आपन हथी साफ करन पे जोड़े। सो अज का दिन सतसंग जी बड़ा इतिहासक है। सच्चे पातशाह मेहरा करण भले अमरदास गुण तेरे, तेरी उपमा तोहे बने आवै। घन हर बूंद बसोरो मावल, कुसम बसंत गणंत ना आवै। जिमें मीह दियां कणियां गिणियां ही नहीं जा सकदियां, हे गुरु अमरदास साहब तुहाडे इन्ने गुण ने, इन्ने गुण ने महाराज गिणे ही नहीं जा सकते, गिणे ही नहीं जा सकते। सच्चे पातशाह मेहरा करण गुरमुख प्यारे जिन्ने भी ये समागम करवा रहे है सारिआं नूं महाराज गुरु रामदास साहिब चढ़दी कला बख्शण, प्रेम की दात बख्शण, निम्रता की दात बख्शण, शुभ गुणा की दात बख्शण। मेरे तो बाद ढाडी सिंह ने तुहाडे दर्शन करने है, बड़े प्यार नाल इसे तरह बैठ के सरवण करियो। ते भाई गुरु लाल सिंह होणा दा हुक्म साढ़े सत्कारयोग चैनल वाले वीर जी भाई गुरप्रीत सिंह जी प्रिंस वीर जी उन्होंने पहुँचाया सीगा। बोलदिया मेरे गरीब कोलों बहुत भुलां होईआं, आप सारियां संगतां भुलां दी माफी करियो। गज के फतेह बुलाओ जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।